माय चैनल। जैसे कि मेरी पहली फेस कैम है और मुझे नहीं पता कि कैसे जाने वाली है, बट आज हम लेके आए हैं NVIDIA का RTX 2070 सुपर। इसकी मैं आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ये ग्राफिक्स कार्ड मेरे सपनों में से एक है। एक क्या मतलब अभी तो यही चल रहा है, तो देखते हैं क्या होता है। ये जब आया था तो मैं लिटरली बता रहा हूँ, 1 घंटा मैं बस इसको ऐसे ही लेके बैठा रहा हूँ। अनबॉक्सिंग ये टोटली तो नहीं होगी, लेकिन बस इतना सुना हुआ ये चीज़ और ऊपर से देखा है इसको, तो देखते हैं कैसी तरीके से अनबॉक्सिंग। चलिए शुरू करते हैं। ये रहा हमारा NVIDIA RTX 2070 सुपर। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये हमारा है 8 GB का ग्राफिक्स कार्ड, HDMI डिस्प्ले पोर्ट, 8 GB सेकेंड, 100 mm के फैन में डुअल फैन है, ये देख सकते हैं। और ये सुपर एक्स वर्जन है और 1 क्लिक ओवरक्लॉक जैसे कि पता हो उसके परफॉर्मेंस को बढ़ा देना। ये की फीचर हैं, ये मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट। अभी मेरा सिस्टम आया नहीं है, ये पहली चीज़ है जो मुझे एक चीज़ अभी तो लिस्ट में पूरी हुई है, ये है वो। तो अभी तो काफ़ी सिस्टम आना बाकी है, देखते हैं कब तक आता है। जब आएगा तब देखेंगे उसकी अनबॉक्सिंग। कितना वो आती है मुझे फीलिंग वैसी, समझ जाओ कैसी। बहुत ये बस मैंने इतना ही अनबॉक्स करा था अभी तक इसका, अब इससे ज़्यादा नहीं करा मैंने ना। इसको निकाल के देखा, देखते हैं भाई लोगों कैसा आता है ये। वेट अ मिनट। तो गाइस, ये है हमारा NVIDIA 2070 सुपर। इसमें देख सकते हैं आप एक HDMI 3 डिस्प्ले पोर्ट ये लगेगा। जैसे कि अभी मेरे पास मैंने बताया कुछ नहीं है, ना मदरबोर्ड ना कुछ। क्या है ये, कभी मैंने सपनों में भी नहीं सोचा था ये देखने को मिलेगा। मैं तो इन्हीं से पूरा दिन खेल लूँगा, नहीं खेलने गेम उनसे ही घुमाता रहूँगा। व्हाट्स योर गेम। वैसे ही मैंने ज़्यादातर गेम खेलने के लिए, गेम तो जैसे आप लोगों को पता है, मेरी स्ट्रीम नहीं चैनल देखा हो, तो गेम तो हम खेलते हैं, लेकिन ये पर्पस इसका लेने का हमारा डिज़ाइनिंग के लिए है। डिज़ाइनिंग करेंगे हम, तो और क्या दिखा सकते हैं हम, इससे तो कुछ नहीं दिखा सकते। चलते हैं इसके फीचर्स के बारे में हम बात कर लें तो क्या ही फीचर्स हैं। ग्राफिक्स अब किसी काम आता है, किसी काम नहीं आता शो पीस पे काम आता है भाई लोगों। और डब्बे में देखें तो क्या है यार, डब्बे में 2 केबल हैं इसकी, 8 और 6 पिन वाली, ये 2 केबल्स हैं। क्या ही दिखाएं, जब आएगा पूरा सिस्टम तब देखेंगे अच्छे से। It's all about humanity.
तो चलते हैं गाइस, एक बार ये आपको दिखा दूँ मैं कैसे सब कैसे है। पावर ऑफ, जैसे हम पावर ऑन में तो करेंगे नहीं, पावर ऑफ करके जो भी पैनल है निकाल के मदरबोर्ड में लगा के पिन घुसा के तो यहाँ घुसा रहे थे, यहाँ क्या कर रहे हैं, यहाँ अच्छा ग्राफिक्स काफी बता रहे हैं उसको पिन घुसा के वापस के वाला आके डिस्प्ले लगा के चलाओ पावर ऑन, खेलो गेम, दौरे वगैरह इंस्टॉल करने हैं। तो बस इतना ही है। सो अगर हम इसके प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस देखो, ये है, ये मेरा लैपटॉप है लेनोवो आइडियापैड 110, इसकी प्राइस सेम, कोई डिफरेंस नहीं। तो बस और क्या, डीजे सिस्टम, ये भाई पंखे ही ना खराब हो जाए। हीट सीट्स गाइस, बहुत ही क्या ही बोल रहे हैं, स्पीचलेस हूँ मैं, कुछ नहीं बोल सकता। सो देखते हैं क्या होता है, कब आता है सिस्टम हमारा। और ये इसकी स्पेसिफिकेशन तो यही है कि ये 8 GB का है, इसमें RT कोर्स हैं, जैसे कि मैं डब्बे में दिखाऊँ तो देख सकते हैं कहाँ है, ये ट्यूनिंग GDR6 रे ट्रेसिंग कोर्स एंड NVIDIA RTX। इसमें मतलब ये RTX क्यों नाम है, रे ट्रेसिंग होता है ये एक्चुअली। और फ़ायदा क्या होता है रे ट्रेसिंग का कि रे ट्रेसिंग होती है आपकी जो फिज़िकल लाइट्स होती हैं, जो डिज़ाइनिंग में हम एक आर्टिफिशियल लाइट्स होती हैं और एक होती हैं फिज़िकल लाइट्स। तो इसको हम साइकिल्स भी बोलते हैं, साइकिल रेंडरिंग, तो उसमें काम आती है ये RTX। इसमें बहुत ही ये फास्ट रेंडर करता है चीज़ों को, एकदम सॉफ्ट शेडो एंड ट्रू शेडो जिसको बोलते हैं वो बनाता है। तो इसलिए मैं RTX प्रेफर करा, वरना अगर आपको गेमिंग के लिए ग्राफिक्स कार्ड चाहिए तो आप GTX में ला सकते हैं। GTX जो भी वर्जन आप सुटेबल हो आपके लिए वो आप चूज़ कर सकते हैं। बाकी मैं गाइस सही बताऊँ तो ये पंखे बहुत ही स्मूथ हैं यार, बहुत ही स्मूथ। रख देते हैं अब इनको, ना कोई भरोसा नहीं मुझे, मैं कब तक खेलता रहूँगा इनसे।